एक्सक्यूज मी, क्या तुम दोनों को एक चैलेंज करना है? हाँ। मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों किसी को भी कॉल करो और जिसका भी कॉल पहले उठाया जाएगा मैं उसे $10,000 दूंगा और जिसने उठाया उसे भी। तुम किसे कॉल करने वाले हो? मेरा बेस्ट फ्रेंड टाइलर। ठीक है, और तुम किसे कॉल करोगे? मेरी गर्लफ्रेंड जॉय को। ठीक है, क्या कोई आखिरी शब्द? गुड लक। लव यू ब्रो। उन्हें कॉल करो, देखते हैं कौन पहले आंसर करता है। ये कॉल लगा रहे हैं। इसकी गर्लफ्रेंड और टाइलर किसी ने आंसर नहीं किया। ये जीत गई, ये जीत गई। इसकी गर्लफ्रेंड ने पहले आंसर किया। बेबी, आज हम दोनों तुम्हारी वजह से $10,000 जीते हैं। टाइलर, अगर तुम आधा सेकंड पहले आंसर करते तो तुम भी $10,000 जीतते। मिस्टर बीस्ट, आई लव यू। हाँ, ये कहने के लिए इसे $100 दो। ये रहे तुम्हारे $10,000 और ये तुम्हारी गर्लफ्रेंड के 10,000। तुमने चैनल को सब्सक्राइब शायद हाँ। किया होना चाहिए। आप लोग भी सब्सक्राइब